ऊपर देके सांस लेना पड़ता है क्योंकि वो फेफड़े फूल नहीं पाते। तो सबको एक छोटा सा टेस्ट बताता हूँ, वो ध्यान से सुन लो और अपने 5-5 पड़ोसी को सुना देना। सांस धीरे धीरे खींच के लंबा लो, घड़ी हाथ में रखो और सेकंड की सुई दबा दो। फिर आपको ये देखना है कि आपका सांस कितने सेकंड रुकता है। नॉर्मल आदमी 45-40 सेकंड 1 मिनट सांस रोक लेता है। सांस जितने सेकंड रोक लिया, सुबह शाम वो चेक करते जाओ, उतने ही सेकंड आपकी जो फेफड़े फूलने की कैपेसिटी है रोकने की, वो रेगुलर चेक करते जाओ, दिन में 2 बार या 3 बार। वो अगर घट नहीं रही तो कोई कोरोना नहीं है। कोरोना का आदमी 3 सेकंड भी सांस नहीं रोक पाएगा, सांस लेगा फिर निकल जाएगा क्योंकि वो पूरा फूलता नहीं है। हम सांस फूला के और सांस रोक पा रहे हैं और फिर धीरे धीरे छोड़ पा रहे हैं, यानी फेफड़े फूल रहे हैं, पिचक रहे हैं। हमें कोई कोरोना नहीं है, नो टेंशन। ठीक है, तो बस ये टेस्ट कर लो, अपने रोज सांस रोक के देखो सुबह शाम। खांसी है कोई टेंशन नहीं, बलगम है कोई टेंशन नहीं, बुखार है कोई, चीज के ऊपर देके सांस लेना पड़ता है क्योंकि वो फेफड़े फूल नहीं पाते। तो सबको एक छोटा सा टेस्ट बताता हूँ, वो ध्यान से सुन लो और अपने 5-5 पड़ोसी को सुना देना। सांस धीरे धीरे खींच के लंबा लो, घड़ी हाथ में रखो और सेकंड की सुई दबा दो। फिर आपको ये देखना है कि आपका सांस कितने सेकंड रुकता है। नॉर्मल आदमी 45-40 सेकंड 1 मिनट सांस रोक लेता है। सांस जितने सेकंड रोक लिया, सुबह शाम वो चेक करते जाओ, उतने ही सेकंड आपकी जो फेफड़े फूलने की कैपेसिटी है रोकने की, वो रेगुलर चेक करते जाओ, दिन में 2 बार या 3 बार। वो अगर घट नहीं रही तो कोई कोरोना नहीं है। कोरोना का आदमी 3 सेकंड भी सांस नहीं रोक पाएगा, सांस लेगा फिर निकल जाएगा क्योंकि वो पूरा फूलता नहीं है। हम सांस फूला के और सांस रोक पा रहे हैं और फिर धीरे धीरे छोड़ पा रहे हैं, यानी फेफड़े फूल रहे हैं, पिचक रहे हैं। हमें कोई कोरोना नहीं है, नो टेंशन। ठीक है, तो बस ये टेस्ट कर लो, अपने रोज सांस रोक के देखो सुबह शाम। खांसी है कोई टेंशन नहीं, बलगम है कोई टेंशन नहीं, बुखार है कोई